मैं नई बाइक लेने वाला हूँ या मैं नया फोन लेने वाली हूँ। जब भी हम ऐसे किसी को अपने किसी प्लान के बारे में कहते हैं, पता नहीं क्यों वो या तो देर से पूरा होता है या फिर अधूरा ही रह जाता है। शायद इसलिए क्योंकि हम अपने इरादों को शब्दों में ही खर्च कर देते हैं। जो काम सिर्फ करने से पूरा होता है, उसका असर हम उसे कहकर ही खो देते हैं। इसलिए जब तक काम पूरा न हो, चुप रहना ही बेहतर होता है। पहले खुद को साबित करो, फिर दुनिया को दिखाने का सोचो। वैसे भी लोग बातों से नहीं, सिर्फ नतीजों से इम्प्रेस होते हैं।